Today we will start, we have completed your ionic bond. What is the characteristics of ionic bond and what are the conditions for formation of ionic bond? Today we will go to your hybridization concept. Concept of hybridization. How to find hybridization? So, what is hybridization? It is the process of intermixing of atomic orbitals. Atomic orbitals are intermixing the hybridization. So, kemti bahar kara jay gaya hybridization H is equal to. This is the formula to find out hybridization. Half into V plus X minus C plus A. This is the formula to find out hybridization. H is equals to half into V plus X minus C plus A, where V is your number of electrons, number of valence electrons. X is your number of monovalent atoms attached. X is number of monovalent atoms attached. C is your charge of cation. A is your charge of anion. V is the number of valence electrons of central atom. X tau is number of monovalent atoms attached. C is charge of cation. A is your charge of anion. If the calculations follow, H of 2 asila, then that hybridization is your sp hybridization. Got a s orbital or got a p orbital, when both of them combines together, then your sp hybrid orbitals are formed. H equal to 3, h no calculations kolavade value is 3 asila, then that is sp2 hybridization. If 4 asila, then that is your sp3 hybridization. If 5 asila, sp3d hybridization. If 6 asila, sp3d2 hybridization. The 7 asila sp3d3 hybridization. So the 2 asila sp hybridization, 3 asila sp2 hybridization, 4 asila sp3 hybridization, 5 asila sp3d, 6 asila sp3d2, 7 asila sp3d3. This is one of the formula to find out hybridization. How many concepts are you hybridization? Say, by your mind, or hybridization H is equals to number of sigma bond plus lone pair of electron. This is another formula to find out hybridization. Hybridization H is equals to number of sigma bond plus lone pair of electrons. It will be the same H equal to the sigma bond calculate karibo plus lone pair of electrons. Jitra lone pair of electrons dibo. So sigma bond ka ko ajay ta mai ude note take mandal dibo. All single bonds are sigma bond. All single bonds are sigma bond. A double bond contains one sigma and one pi bond. All single bonds are sigma bond.
A double bond contains one sigma and one pi bond, whereas a triple bond contains one sigma and two pi bond. All single bonds are sigma bond. A double bond contains one sigma and one pi bond, while a triple bond contains one sigma and two pi bond. तो स्क्रीनशॉट समझते नहीं जाओ, समझते स्क्रीनशॉट नहीं जाओ. सो हमें एक वर्तमान बाहर करिबा. How to find the hybridization of molecule? माने केमती हमें hybridization बाहर करिबा, से जिनसे से कॉन्सेप्ट्स को चेक करिबा. मिथेन रो हाइब्रिडाइजेशन बाहर करियो छ का हाइब्रिडाइजेशन बाहर करबी मिथेन मिथेन गय देखे ठीक कार्बन रहला कोन रहबो चार पॉइंट चर्चा हाइड्रोजन CH4 दिस द स्ट्रक्चर ऑफ मिथेन मॉलिक्यूल दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ मिथेन मॉलिक्यूल त माने ये जो सिंगल बॉन्ड जगह देखो जो सिंगल बॉन्ड जगह कोन बुझो त माने सिग्मा बॉन्ड बोली कहू छ ऑल सिंगल बॉन्ड्स आर सिग्मा बॉन्ड्स सो कितना सिग्मा बॉन्ड रहला चारटा सिग्मा बॉन्ड रहला तो माने H is equal to कौन आसीबो नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स 4 प्लस लोन पेयर कार्बन वगैरह किसी लोन पेयर अछि कि नहीं 0 सो द माने 4 सो हाइब्रिडाइजेशन इज sp3 हाइब्रिडाइजेशन हाइब्रिडाइजेशन इज sp3 એટલે જો આસીલે કે તુમ લા ફાઇન દેખો બુઝી લો છું કાર્બન રહેલા કાર્બન રો આઉટર મોસ્ટ શેલ રે કેટરા ઇલેક્ટ્રોન કાર્બન કન્ટેન્સ 4 ઇલેક્ટ્રોન્સ ઇન ઇટ્સ આઉટર મોસ્ટ શેલ केतरा हाइड्रोजन अटैच की छी देखो चारटा हाइड्रोजन अटैच की छी हाइड्रोजन रो आउटर मोस्ट शेल रे केतरा इलेक्ट्रॉन गोटे इलेक्ट्रॉन तमन देखो हाइड्रोजन सिंगल स्टेबल कि नाही सो समान कोन करिवे शेयर कर देबे दे द कांसेप्ट ऑफ शेयरिंग कोवेलेंट बॉन्ड सो वर्तमान हाइड्रोजन रो आउटर मोस्ट शेल रे केतरा इलेक्ट्रॉन दुईटा इलेक्ट्रॉन अछि हाइड्रोजन रो आउटर मोस्ट शेल रे दुईटा एर दुईटा सो सब स्टेबल आइ गेले कार्बन ट्रैवल मोशन रे केतर रहला 2 टू 4 टू 6 टू 8 सेम स्टेबल है सेति भई गोटे बॉन्ड सेति भई के लिखा जाय गेला माने सी एच माने जो दीटा इलेक्ट्रॉन मींस गोटे बॉन्ड सो कार्बन को चारटा हाइड्रोजन एट अटैच छिंदी कोनोसी लोन पेयर नाही सेति भई तर हाइब्रिडाइजेशन कोन आसला sp3 हाइब्रिडाइजेशन आ सब बेले मन रखथिबो यदि जनकर हाइब्रिडाइजेशन sp3 रहला तले दा स्ट्रक्चर सब बड़ा से टेट्राहेड्रल बट कंडीशन होची ता पाखरे कोनोसी लोन पेयर अवेलेबल नथी बार अछि एडि सब जा कोन अछि जो इलेक्ट्रॉन छुडा को बॉन्डिंग रे पार्टिसिपेट करंती दे आर कॉल्ड एज योर बॉन्ड पेयर्स जो इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डिंग रे पार्टिसिपेट करंती नाही दे आर नोन एज योर लोन पेयर सो जेतु हाइब्रिडाइजेशन कोन रहला sp3 हाइब्रिडाइजेशन मंतर स्ट्रक्चर कोन आसीबो स्ट्रक्चर इज टेट्राहेड्रल आ तर बॉन्ड एंगल सब बड़ा रहइबो 109 डिग्री 28 minutes or 109.5 degree. But conditions for a Paramuchi, Monosi loan pay available material. देन जदि जंदर हाइब्रिडाइजेशन रहला sp2 हाइब्रिडाइजेशन हाइब्रिडाइजेशन जदि रहला sp2 हाइब्रिडाइजेशन देन द स्ट्रक्चर्स कोन रहयो ट्राइगोनल प्लानर बॉन्ड एंगल जोड आसो तरो 120 डिग्री ट्राइगोनल प्लानर बॉन्ड एंगल इज 120 डिग्री जदि जंदर हाइब्रिडाइजेशन sp हाइब्रिडाइजेशन रहला देन द स्ट्रक्चर आसीबो लीनियर बॉन्ड एंगल आसीबो 180 डिग्री बट ए जो इंटरिया कंडीशन केते बड़ा सेटिस्फाई हो कोनोसी लोन पेयर नथि रहछ मॉलिक्यूल इज सराउंडेड ओनली बाय बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल इज सराउंडेड बाय बॉन्ड पेयर लोन पेयर जदि किछ नथिबो देन ए क्राइटेरिया बड़ा सेटिस्फाई हो देन सपोज अमोनिया
एमोनिया रा हाइब्रिडाइजेशन कोन हो फर्स्ट स्ट्रक्चर कट दिया एमोनिया रा नाइट्रोजन रहला केतरा हाइड्रोजन अटैच करबा तीनटा हाइड्रोजन एच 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 फिलहाल नाइट्रोजन रा आउटर मोस्ट शेल रे केते इलेक्ट्रॉन्स थाए एटॉमिक नंबर 7 मींस 2 5 5 माने 1 2 3 तीनटा इलेक्ट्रॉन देखैबी गोटे बॉन्ड माने सब बड़े मन रखो गोटे बॉन्ड माने होची 2 इलेक्ट्रॉन्स एंड दैट शुड बी फ्रॉम बोथ द साइड्स सो एटी जदि नाइट्रोजन रा आउटर मोस्ट शेल रे पांचटा इलेक्ट्रॉन थिला से तीनटा बॉन्ड शेयर करछ माने नाइट्रोजन तीनटा इलेक्ट्रॉन ए हाइड्रोजन से शेयर करछ शेयर कला परे भी और केतरा इलेक्ट्रॉन रहि जइबो ताले और कीटा इलेक्ट्रॉन रहि जइबो नै कि नाइट्रोजन त पांचटा थाए आको गोटे शेयर कला याको गोटे शेयर कला बट स्टिल आउरी नाइट्रोजन रा आउटर मोस्ट शेल रे दीटा इलेक्ट्रॉन रहिबा त माने ए जो इलेक्ट्रॉन छुडा को बॉन्डिंग रे पार्टिसिपेट करि छथि बट ए इलेक्ट्रॉन ना बॉन्डिंग रे पार्टिसिपेट करि छि कि बॉन्ड फॉर्मेशन करिनि आ सब बड़े मन रखो दो इलेक्ट्रॉन्स व्हिच टेक्स पार्ट इन केमिकल बॉन्डिंग आर नोन एज बॉन्ड पेयर जे केमिकल बॉन्डिंग रे पार्टिसिपेट करे दे आर नोन एज योर बॉन्ड पेयर जो इलेक्ट्रॉन्स केमिकल बॉन्डिंग रे पार्टिसिपेट करे नाही दे आर नोन एज योर लोन पेयर त माने एडी जदि हम हाइब्रिडाइजेशन बार करिवा H is equals to hybridization. H is equals to number of sigma bond. All single bonds are sigma bond. Tilda sigma bond plus कौन थी लाम रहा hybridization माने number of sigma bond plus lone pair of electron. कितना lone pair अच्छी? गोटे lone pair. 3+1 is equals to 4. So hybridization is sp3. So तो मैं कहीं जब मैं बिलाव ने दे sp3 hybridization ऐसी ला तेरा bonding के लिए थी रोया दरकार. वो criteria लिखी थी. कौन बोली? Surrounded by bond pairs. बट एमोनिया रे खाली बॉन्ड पेयर अछि कि बॉन्ड पेयर रहबा सहित तो कोन रहिछि गोटे लोन पेयर रहिछि सेति माई या सेफ कोन हे जाइछि बोले हवा कजा प्रकृति कोन यदि हाइब्रिडाइजेशन sp3 रहुछि यदि जंगर हाइब्रिडाइजेशन sp3 रहुछि त तर स्ट्रक्चर आसीबा कथा टेट्राहेड्रल बट केते बेले कोनसी लोन पेयर नथिबो बट एडि लोन पेयर रहिगला माने टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर आसीबनी इंस्टेड इट शोस पिरामिडल आ स्ट्रक्चर कोन आसे पिरामिडल जेतु लोन पे रही गला बोले एटा भी कहि दिला ने जदी लोन पे रहिबो नि तरा टेट्राहेड्रल आसीबो बॉन्डिंग एंगल के आसीबो जेतु गोटे लोन पे रही गला बॉन्डिंग एंगल से के आसीबो नि इंस्टेड इट शोस ए बॉन्डिंग एंगल ऑफ 107 डिग्री सेति भई एमोनिया रो स्ट्रक्चर हो जे पिरामिडल हाइब्रिडाइजेशन हो जे sp3 बॉन्डिंग एंगल इज 107 डिग्री नेक्स्ट इज मिथेन एमोनिया आउट देखिबा वाटर मॉलिक्यूल वाटर सो वाटर मॉलिक्यूल तो देखिबा देखिनि स्ट्रक्चर का फर्स्ट गेट ऑक्सीजन ऑक्सीजन को केतरा हाइड्रोजन अटैच छथि दुइटा हाइड्रोजन अटैच छथि एच बॉन्ड एच ऑक्सीजन रा आउटर मोस्ट शेल रे केतरा इलेक्ट्रॉन एटॉमिक नंबर होछि 8 2 6 सो 6टा इलेक्ट्रॉन थौछि दुइटा हाइड्रोजन से लागि छि माने से दुइटा इलेक्ट्रॉन शेयर कर दे छि दुइटा इलेक्ट्रॉन दे शेयर कर देला और केतरा इलेक्ट्रॉन त मानल छ 4टा त माने गोटे लोन पेयर सपोज आउटे माने दिदिटा लोन पेयर थाय केमति थाय एडी गुडा लोन पेयर थिवो एडी गुडा लोन पेयर नाय त माने वाटर रे ऑक्सीजन उपरे दिदिटा लोन पेयर थाय एमोनिया रे नाइट्रोजन उपरे गोटे लोन पेयर थाय सो हाइब्रिडाइजेशन केते आसीबो फर्स्ट बात कर दियो नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स सिग्मा बॉन्ड केतरा आसीला दिदिटा सिग्मा बॉन्ड प्लस कोन कहि जाने हाइब्रिडाइजेशन रो नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड प्लस लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दीटा सिग्मा बॉन्ड कहीं और सिंगल बॉन्ड सर सिग्मा बॉन्ड लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दीटा 2+2 4 सो हाइब्रिडाइजेशन इज अगेन sp3 हाइब्रिडाइजेशन आसीला माने तार स्ट्रक्चर आसीबा कथा टेट्राहेड्रल बट केते बेले लोन पेयर नथिले बट जे जदी लोन पेयर रहि गला तार स्ट्रक्चर आसी जाय बेंट शेप और वी शेप बेंट शेप और वी शेप और एंगुलर बॉन्डिंग एंगल आ जाए गोटे लोन देखो किछि लोन पे नथिले 109 डिग्री 28 मिनट गोटे लोन पे रहले टिके कमी जो आउ लोन पे रहले आउ कमी जो सो बॉन्डिंग एंगल इज 104.5 डिग्री देन सपोज कार्बन डाइऑक्साइड रे कार्बन रो हाइब्रिडाइजेशन कोन बोली से पचार थियो कार्बन डाइऑक्साइड स्ट्रक्चर कट ऑफ सी डबल बॉन्ड ओ दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड सो हाइब्रिडाइजेशन कदा से बताले नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स देखिली इडु डबल बॉन्ड रहला इडु डबल बॉन्ड रहला सो डबल बॉन्ड रु गोटे सिग्मा गोटे पाई एडी भी गोटे सिग्मा एडी भी गोटे सिग्मा कार्बन पाकर किछ भी लोन पेयर अछि कि नाही कहि के चारटा इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट शेल रे चारटा जगह से शेयर कर दे छि
सो नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स आसीबो 2 काहे कि एठी गोटे सिग्मा आसीबो कारण हम कहि देले डबल बॉन्ड रे गोटे सिग्मा रहे गोटे पाई रहे सो ये गोटे सिग्मा ये गोटे सिग्मा दीटा सो द माने हाइब्रिडाइजेशन इज एसपी हाइब्रिडाइजेशन सपोज जेनॉन डाइफ्लोराइड सपोज नेक्स्ट जेनॉन डाइफ्लोराइड रे जेनॉन रो हाइब्रिडाइजेशन पचारथि सो स्ट्रक्चर काटा जेनॉन रहला केतरा फ्लोरिन अटैच होबो जेनॉन को दुईटा फ्लोरिन अटैच XEF2 दुईटा फ्लोरिन अटैच हेगा जेनॉन दा जीरो ग्रुप एलिमेंट दा आउटर मोस्ट शेल रे केतरा इलेक्ट्रॉन जेनॉन रो थाए 8टा इलेक्ट्रॉन बट से केतरा इलेक्ट्रॉन शेयर करछि इठी जेनॉन रो आउटर मोस्ट शेल रे 8टा इलेक्ट्रॉन बट से दुईटा इलेक्ट्रॉन शेयर करछि माने 6टा इलेक्ट्रॉन होछि 6टा इलेक्ट्रॉन माने 3टा लोन पे सो हाइब्रिडाइजेशन कोड रे बताले हाइब्रिडाइजेशन एच इज इक्वल्स टू नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स केतरा सिग्मा बॉन्ड सिंगल बॉन्ड दुईटा अछि सो दुईटा सिग्मा बॉन्ड प्लस लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 1 2 3 तीनटा लोन पे 2 प्लस 3 केते 5 सो हाइब्रिडाइजेशन इज sp3 dihybridization सो टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ ऑल दिस जो मन लिख दे लो जो मन लिखिनो स्क्रीनशॉट नहीं जाओ SEP is your linear. SEP is your linear. So take a screenshot. Next is your maybe se puchari ho hybridization of XEF4 kon baat karo XEF4 xenon xenon rohila xenon ko kitna fluorine lagibe 4 ta fluorine xenon ko 4 ta fluorine lagila XEF4 xenon ro outer most shell ko kitna electron 8 ta electron so kitna electron se share karibo 4 ta electron mana 4 ta electron apne theta lone pair हाइब्रिडाइजेशन कोण हो नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड 1 2 3 4 चारटा सिग्मा बॉन्ड प्लस लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन तीनटा लोन पेयर सो 6 हला सो हाइब्रिडाइजेशन इज sp3d2 हाइब्रिडाइजेशन स्ट्रक्चर इज स्क्वायर प्लानर xcf6 रो भी हाइब्रिडाइजेशन ऑफ स्ट्रक्चर पचारे जेनॉन रहला तो कोण रहला 6টা ফ্লোরিন 4টা ফ্লোরিন 5টা 6টা জেনন ইজ অ্যাটাচড উইথ 6 ফ্লোরিন অ্যাটমস জেনন এর আউটার মোস্ট শেল রে 8টা ইলেকট্রন কতটা ফ্লোরিন অ্যাটাচ হলা 6টা ফ্লোরিন ফির ভি আর দুইটা ইলেকট্রন আছে সো গোটে লোন পে তাহলে হাইব্রিডাইজেশন এইচ ইজ ইকুয়ালস টু নাম্বার অফ সিগমা বন্ডস কতটা সিগমা বন্ড 6টা সিগমা বন্ড গোটে লোন পে 6 প্লাস 1 7 সো হাইব্রিডাইজেশন ইজ sp3 d3 Structure is distorted octahedral. Structure is distorted octahedral. Then then suppose get where you CLF3 CLF3 chlorine rohila tinta fluorine
क्लोरीन सेंट्रल मेटल एटम, 3 फ्लोरीन एटम्स, ClF3। सो क्लोरीन क्राउड में मुझसे 17 इलेक्ट्रॉन, से 3 इलेक्ट्रॉन शेयर कर दला, मानव चार्ज थी वो इलेक्ट्रॉन। तो मैं कौन रहेगा हाइब्रिडाइजेशन स्टार? नंबर ऑफ सिग्मा 1 प्लस लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन 5 sp3 डी हाइब्रिडाइजेशन टी सेट। सो ClF3 का सेट कौन रहेगा? ClF3 पोजीशन सी और टी सेट। नेक्स्ट इज योर PCl5 पा PCl3 बहुत बड़ा स्ट्रक्चर से तुम बाहर कर रही हो CH4 जल्दी बाहर करो। PCl5 सो ए मेथड का फार्मूला भी बाहर कर रही हो हाइब्रिडाइजेशन H इज इक्वल्स टू हाफ इनटू वी कौन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन द वैलेंस शेल ऑफ सेंट्रल एटम एडी सेंट्रल एटम के फास्फोरस इज द सेंट्रल एटम फास्फोरस का आउटर मोस्ट सेंटर कितना इलेक्ट्रॉन 5 का इलेक्ट्रॉन सो हाफ इनटू फार्मूला कौन से पिला होना है फार्मूला होची हाफ इनटू वी प्लस एक्स माइनस सी प्लस ए वी का कौन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन द वैलेंस शेल ऑफ सेंट्रल एटम एक्स का होची नंबर ऑफ मोनोवैलेंट एटम्स अटैच्ड सी का होची चार्ज ऑफ कैटायन ए होची चार्ज ऑफ एनायन सो फास्फोरस सेंट्रल मेटल एटम सो सेंट्रल मेटल एटम का कितना वैलेंस इलेक्ट्रॉन 5 का प्लस एक्स एक्स माने नंबर ऑफ मोनोवैलेंट एटम्स अटैच्ड फास्फोरस को क्या अटैच है जी क्लोरीन क्लोरीन का वैलेंस 1 तो माने कितना मोनोवैलेंट एटम्स 5 का कैटायन का चार्ज एनायन का चार्ज इधर तो न्यूट्रल मिल गया -0 +0 सो 10/2 5 हाइब्रिडाइजेशन इज sp3d। सपोज रहिबो CO3 2 माइनस चार्ज स्पेसिस नली वर्तमान CO3 2 माइनस सेंट्रल मेटल एटम के कार्बन H इज इक्वल्स टू हाफ इनटू V नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन द वैलेंस शेल ऑफ सेंट्रल एटम कार्बन का जो सेंट्रल मेटल एटम आउटर मोस्ट शेल में कितना इलेक्ट्रॉन 4 प्लस हाफ इनटू V पहले कार्बन सेंट्रल मेटल एटम चार्ज रहेगा प्लस एक्स्ट्रा जो नंबर ऑफ मोनोवैलेंट एटम्स अटैच्ड कार्बन को क्या अटैच है ऑक्सीजन अटैच है ऑक्सीजन का मोनोवैलेंट की नहीं ऑक्सीजन इज डाइवैलेंट ता माने किए भी मोनोवैलेंट एटम अटैच ही नहीं थी कारण हमें कहो जो बारंबार एक्स्ट्रा होची मोनोवैलेंट एटम्स अटैच्ड सो एक्स्ट्रा इट इज 0 माइनस कैटायनिक चार्ज एटा कैटायन टैग ही एनायन का CO3 2 माइनस होची तो माने माइनस सी मींस माइनस 0 प्लस एनायनिक चार्ज कितने एनायनिक चार्ज होची 2 माइनस प्लस 2 माइनस 2 कर दो माइनस सी प्लस ए एनायनिक चार्ज 2 माइनस बट मैग्नीट्यूड टाइम हो 2 तो मैं कहते हैं ला हाफ इनटू 6 सो 3 मींस कोहाइब्रिडाइजेशन sp2 हाइब्रिडाइजेशन सो बहुत थोड़ा अलग अलग फॉर्मूला हम यूज कर लिया नेक्स्ट इज NH4 प्लस आपको भी तो मन करी पड़ी हो NH4 प्लस हाइब्रिडाइजेशन H इज इक्वल्स टू हाफ इनटू सेंट्रल मेटल एटम के नाइट्रोजन नाइट्रोजन का आउटर मोस्ट शेल में कितना इलेक्ट्रॉन 5 का इलेक्ट्रॉन हाफ इनटू 5 प्लस नाइट्रोजन को क्या अटैच है जी हाइड्रोजन चार्ज अटैच है जी हाइड्रोजन इज मोनोवैलेंट सो 5 प्लस 4 माइनस कैटायनिक चार्ज प्लस अच्छी माने कैटायनिक चार्ज इज 1 एनायनिक चार्ज किसी 9 0 सो 5 प्लस 4 9 9 माइनस 1 8 8 बाय 2 4 सो हाइब्रिडाइजेशन इज sp3 हाइब्रिडाइजेशन। xeo3 xeof4 xeo3 माने अर्नाउच ज़ेनॉन ट्राइऑक्साइड दिस इज कॉल्ड ज़ेनॉन ट्राइऑक्साइड XeOF4 माना नाम जी ज़ेनॉन ऑक्सी टेट्राफ्लोराइड ज़ेनॉन ऑक्सी टेट्राफ्लोराइड कौन होगा हाइब्रिडाइजेशन एच इज इक्वल्स टू हाफ इनटू सेंट्रल मेटल एटम हो जी ज़ेनॉन ज़ेनॉन पहले सेंट्रल मेटल एटम आउटर मोस्ट में कितना इलेक्ट्रॉन 8 प्लस नंबर ऑफ मोनोवैलेंट एटम्स अटैच्ड ज़ेनॉन को तीनटा ऑप्शन लगी चंदे ऑक्सीजन का मोनोवैलेंट नहीं 0 कैटायन का नहीं 0
anion like it, 0. 8 by 2, and get the 4. Hybridization is sp3. XCOF4, hybridization H is equals to half into central metal atom is your xenon. Outermost cell contains 8 electrons plus number of monovalent atoms attached. Xenon group oxygen be attached, xenon group fluorine be attached. But oxygen the divalent, fluorine the monovalent. So only monovalent atoms nahi count kariba 4 minus 0 zero the neutral molecule da minus 0 plus 0 8 plus 4 12 12 by 2 6 so hybridization is sp3 d2 hybridization is sp3 d2 so take a screenshot all of you H2SO4, find the hybridization. H2SO4, central metal atom is? Central metal atom is sulfur. So, sulfur, central metal atom, OH, OH, double bond O, double bond O. This is the structure of sulfuric acid. So, hybridization is going to be done. Formula is hybridization. Number of sigma bond. Set out a formula, it out a formula. So, it is comfortable feeling. Either half into b plus x minus c plus a record of the number of sigma bond plus lone pair of electrons. Jo method to me comfortable laguchi se record. Due to that method laguchi number of sigma bond plus lone pair of electrons. Sigma bond kedra rela? All single bonds are sigma bond. A double bond contains one sigma and one pi. Kedra single bond ochi check karo? Edi gote theta. Edi double bond gote sigma. Ek, dui, tini, chari. Tamane? Number of sigma bonds chapter lone pair of electron ki achi ki sulfur upare nahi zero so four asila so hybridization is sp3 then find the hybridization of c2h6 ethan va find the hybridization of ethene c2h4 va find the hybridization of ethyne c2 H2 va find the hybridization of phosphorus and phosphoric acid H3PO4 kemdi kariba C2H6 तो कार्बन रो हाइब्रिडाइजेशन बात करबा इन C2H6 स्ट्रक्चर कर दियो C2H6 कार्बन को तीनटा हाइड्रोजन अटैच हले बॉन्ड C जेतु इथेन माने एटा कोनटा अल्केनटा सिंगल बॉन्ड C H H H H H H H त माने ऑब्जर्व करो दुईटा कार्बन रहला दुईटा कार्बन रही तीनटा हाइड्रोजन रहला सो दुईटा कार्बन तीनटा हाइड्रोजन्स तमाने each carbon रहते वाला hybridization बाहर करिवो so just count the number of sigma bonds 1, 2, 3, 4 मने एक carbon को केतना sigma bond लगे जने के लिए just check करिवा करता एक, दूई, तीनी, चार चार्टा हला, चार यासे लावने को hybridization sp3 एक carbon को भी check करो केतना खाली single bond दब लगे जने check करिवो एक, दूई, तीनी, चार तब माने कार्बन डबल चार-चार सिग्मा बॉन्ड लगी चुकी माने तब हाइब्रिडाइजेशन में जो रहेगा sp3
जेतु अल्केन कहुछ C2H6 माने कोन कहि दता को तमे अल्केन कहि द अल्केन माने सिंगल बॉन्ड माने तमे जानि छै स्पीकिंग आइ बडाइ सम C2H4 स्ट्रक्चर कटो केमथि कटियो C डबल बॉन्ड C H CH2 डबल बॉन्ड CH2 अगेन चेक करो ए कार्बन पर चेक करो केतरा सिग्मा बॉन्ड छै एक दुई सिंगल बॉन्ड जातो करी काम करियो एक दुई एपडे डबल बॉन्ड लागी छी आमे जानि छै गोटे डबल बॉन्ड रे केतरा सिग्मा बॉन्ड गोटे सिग्मा गोटे पाई त माने ए कार्बन को गोटे सिग्मा दीटा सिग्मा एठी गोटे ही सिग्मा आसी माने तीनटा सिग्मा ए कार्बन को केतरा लागिला तीनटा सिग्मा माने को हाइब्रिडाइजेशन sp2 एडा भी कोन हाइब्रिडाइजेशन हो sp2 C2H4 माने का कोन नकी अल्किन दा से तुम्हें सब बड़े मन रखतिबो अल्केन माने सिंगल बॉन्ड आ तो हाइब्रिडाइजेशन रहबो sp3 अल्किन माने डबल बॉन्ड तर हाइब्रिडाइजेशन रहबो sp2 C2H2 अल्काइन त माने ट्रिपल बॉन्ड माने जानि छ C ट्रिपल बॉन्ड C H काम करो ए कार्बन रो केतरा सिग्मा बॉन्ड गोटे सिग्मा तिंदर केतरा सिग्मा गोटे कारण ईच ए ट्रिपल बॉन्ड कंटेन्स 1 सिग्मा एंड 2 पाई त माने ई कार्बन डा एपडे गोटे सिग्मा बॉन्ड लागि छि ए तिंदर गोटे ही सिग्मा सो 1 + 1 = 2 माने को हाइब्रिडाइजेशन sp हाइब्रिडाइजेशन एडा भी चेक करो एपडे गोटे सिग्मा एपडे तिंदा बॉन्ड लागि छि बट सेतु गोटे ही सिग्मा सो 1 + 1 = 2 अगेन हाइब्रिडाइजेशन इज sp सेतु माने कोइ दो छि ट्रिपल बॉन्ड पोजेसेस sp हाइब्रिडाइजेशन सिंगल बॉन्ड माने अल्केन तर हाइब्रिडाइजेशन रहला sp3 डबल बॉन्ड माने अल्किन तर हाइब्रिडाइजेशन रहला sp2 ट्रिपल बॉन्ड मींस अल्काइन तर हाइब्रिडाइजेशन रहला sp देन H3PO4 तर स्ट्रक्चर ला कट दियो द स्ट्रक्चर ऑफ H3PO4 फास्फोरिक एसिड सो हाइब्रिडाइजेशन केते रहियो H = नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड्स गोटे दीटा तिंदा तिंदा सिग्मा इडी गोटे पाई कारण डबल बॉन्ड रे गोटे सिग्मा गोटे पाई 3 + 1 = 4 सो चारटा सिग्मा आइला लोन पेयर त किछ नाही सो हाइब्रिडाइजेशन इज sp3 टेक अ स्क्रीनशॉट ऑल ऑफ यू सो फॉर टुडेस क्लास दिस मच ओनली For today's class, we will discuss this much only. In the next class, we will go to the next topic of your chemical bonding. So write down this much. Thank you.